ये स्क्रॉल कंप्रेसर है, आप देख सकते हो स्क्रॉल कंप्रेसर कैसे वर्किंग हो रहा है। इसके अंदर रोटर आ रहा है, ये रोटर है उसका, और इसके ऊपर का है पंपिंग हो रहा है स्क्रॉल में। कैसे देखो अंदर बार आप देख से ध्यान से देख सकते हो। इस तरह से काट के डेमो के लिए बताया। स्क्रॉल कंप्रेसर का वर्किंग किस टाइप का रहता है, यहाँ से प्रेशर जो होता है सक्शन होके यहाँ पे ये होता है, सीधा ऊपर जाता है। इस टाइप का स्क्रॉल कंप्रेसर का वीडियो है। फर्स्ट टाइम आपने देखा होगा कि